हेलो गाइस, मनीष ब्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत है। गाइस मैं मुंबई के कांदिवली ईस्ट में हूँ और मैं कांदिवली स्टेशन का आज ब्लॉग बनाने वाला था। गाइस मेरा वीडियो स्किप मत कीजिए, वीडियो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। तो गाइस चलते हैं वीडियो में लेके।